तो हाँ भाई, कैसा लगा था वो वाली वीडियो। तो वैसे मैंने उसमें जो चैनल का भी था ज़्यादा कुछ अच्छा था भी नहीं। तो आप भाई आपको एक चीज़ बताऊँ, ये देखो, ये है हमारा पार्क, आपको दिखाता हूँ मैं। ये देखो, ये है मेरा पूरा पार्क। और ये देख लो, यहाँ पे झूला एक लगा है, यहाँ पे एक और लगा है, और भी बहुत चीज़ें। और ये देखो, हमारी बालकनी में ना ही कोई जाली लगी, सारी बालकनियों में ही दिख जाएगी जाली। तो देखो भाई, आपको एक चीज़ बताऊँ, हमारे यहाँ है बील का पेड़, आम का पेड़, नीम का पेड़, सरसों का, मतलब है ना, पीपल का पेड़। हमारे यहाँ पेड़ों की कमी नहीं है, इमली का पेड़, और वो एक और पेड़ आता है ना, ये देखो। ठीक है, तो अभी चलो बाय बाय, टाटा, सी यू, गुड बाय, मिलते हैं अगले इसमें।